दोस्तों यहाँ पर नीचे एक बंदा बैठा होता है और ऊपर भी एक बंदा बैठा होता है। ऊपर वाला बंदा जैसी पेटी के अंदर एक खिलौने को डालता है तो नीचे वाला बंदा उसको डबल कर देता है। तो ऊपर बैठा बंदा जैसी पेटी में हाथ डालता है तो उसको 2 खिलौने मिलते हैं, जिसको देखकर यहाँ पर वो बंदा बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है। उसके बाद वो बंदा अपने दिमाग को चलाता है और एक नकली हैंड को ले लेता है और उसको पेटी के अंदर डालने लगता है। जैसे वो पेटी के अंदर डालता है तो नीचे बैठा बंदा उसको डबल कर देता है। जिसके बाद ये बंदा जैसे उसको निकालता है तो वो बंदा डबल हैंड को देखकर बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पर इस बंदे का लालच यहीं पे खत्म नहीं होता है। ये बंदा अपने मन मन में कोई चीज सोचने लगता है। दोस्तों आगे जो होने वाला उसको देखकर तो आप लोग भी कभी हंसने लगोगे, पर उसको जानने से पहले दोस्तों आपको आपके मेरे मोबाइल फोन की कसम वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आप लोग ऐसा नहीं करोगे तो आपका मोबाइल को रात में चुरा के भाग सकता है, तो मुझसे मत बोलना। दोस्तों यहाँ पर ऊपर बैठा बंदा बहुत ज्यादा लालच में आ जाता है। वो अपने सारे पैसे को उस पेटी के अंदर डाल देता है और नीचे बैठा बंदा उसकी पूरी पेटी उठाकर यहाँ से भाग जाता है। इसके बाद बंदा यहाँ पर बहुत ज्यादा रोने लगता है।